आपण पाहत आहात ईडी व्ही बातमी अशी जिच्यावर तुम्ही ठेवणार विश्वास जालना शहराला पाणीपुरवठा करणाऱ्या संत गाडगेबाबा जलाशय म्हणजेच घाणेवाडी तलाव याची देखभाल दुरुस्ती या आठवड्यात पूर्ण करावी अन्यथा पुढील आठवड्यामध्ये पुन्हा आमोरण उपोषण सुरू करण्यात येईल असा इशारा समस्त महाजन ट्रस्टच्या प्रभारी नूतन देसाई यांनी दिला आहे जालना शहरात विविध संस्थांच्या माध्यमातून या जलाशयाची दुरुस्ती करण्यात आली घाणेवाडी जलाशयातून गाळही काढण्यात आला त्यामुळे पाणीसाठा वाढला आहे म्हणूनच हा पाणीसाठा वाया जाऊ नये आणि कोणालाही इजा होऊ नये म्हणून या तलावाच्या सांडव्याची दुरुस्ती आठ दिवसात करावी अशी आग्रही भूमिका या सर्वांनीच घेतली आहे जालना शहरातील स्वातंत्र्यवीर सावरकर चौकामध्ये आज लाक्षणिक उपोषणही करण्यात आले या उपोषणाला मान्यवरांनी व्यापाऱ्यांनी उद्योजकांनी आणि सामान्य नागरिकांनी चांगलाच प्रतिसाद दिला आहे जो हमारा उपोषण है वो सद्भावना उपोषण है जनजागृती के लिए उपोषण है जैसे सबको पता ही है कि जानेवारी फर्स्ट से हम लोग ने गान्नेवाडी तालाब में डिसेल्टिंग का काम शुरू किया है समझ महाजन आईश्वरी का फाउंडेशन फिर कुंडली का सीना और पूरे झालनागर मिल के हम लोग पाँच महीने से ये काम कर रहे हैं अभी तक चार लाख तीस हजार ट्रैक्टर हम लोग वहाँ से गाड़ उठा चुके हैं और बाजू में जो डैम है यहाँ पे गानेवाड़ी का वो पूरा खराब हो चुका है अगर वो बराबर रिपेयर नहीं करेंगे तो जो मेहनत हम लोग ने पाँच महीने में की है पानी बचाने के लिए वो शायद पूरा बह के पानी चला जाएगा वो नहीं जाए और जागृति हो लोगों में कि हम लोग यहाँ पे क्यों बैठे हैं पानी का विषय है और लोगों को पता होना चाहिए कि पानी के लिए लोग क्या क्या करते हैं तो वो हिसाब से हम लोग ने यहाँ पे लोगों में एक अवेयरनेस लाना वो हिसाब से हम लोग ने यहाँ पे आज ये कुपोषण का कार्यक्रम रखा है तो ये तो एक खाली ट्रायल है बाद में आमरण उपोषण की भी तैयारी है हमारी कि हम उस उसपे भी बैठेंगे क्योंकि इसके बिना अगर समझेंगे क्योंकि डेफिनेटली वो लोग भी चाहेंगे कि जो अर्थव्यवस्था है यहाँ पे बिगड़े नहीं डेफिनेटली वो लोग और मेन प्रॉब्लम क्या है कि बारिश आना शुरू हो गई है हफ्ते के अंदर ही अगर वो लोग का तो बाकी बाद में करेंगे के बाद उसका कोई मतलब नहीं है वो अगर नहीं किया तो हम लोग आमरण उपोषण पे बैठने के भी तैयारी है अल्टीमेटम करना देता है आठ दिन अल्टीमेटम की पूर्ण बारिश आए उसके पहले आप लोग को ये रिपेयरिंग का काम कर देना चाहिए हम एक भी ठेम पानी मट्टी बाहर नहीं बहे इसके लिए हम लोग का ये जो बैठे है इसके लिए पानी अड़वा माटी जीरो